दांत पीसने को कहते हैं ग्राइंड द टीथ, ग्राइंड द टीथ। फूकना को कहते हैं ब्लो, और शोर करके खाना कहलाता है स्लर्प। ग्रोन मीन्स होती है तड़फ, और स्निफ मीन्स सूंघना। लाफ मीन्स हंसना, और गागल मीन्स कुल्ला करना। स्नीज मीन्स छींकना, और स्नोर मीन्स खर्राटे लेना। विस्पर मीन्स फुसफुसाना, और बैल्च मीन्स डकार लेना। विसल मीन्स सीटी, और क्लैप मीन्स ताली। हिकअप मीन्स हिचकी, और यॉन मीन्स उबासी। थैंक यू।